मैंने बैल्कनी को तैयार किया है। इस प्रकार के वॉशिंग मशीन के बीच का एरिया बर्बाद हो जाता है और वॉशिंग सप्लाईज और सामान हमेशा यहाँ वहाँ ढेर हो जाते हैं, जो बीवी को गुस्सा दिलाता है। उनकी सी टेक्निकल ट्रायक्स ने बैल्कनी के सभी सामान को साफ कर दिया है और इसे इस प्रकार सुधारने का निर्णय किया है, जिसमें टॉप लेवल की स्टोरेज कैबिनेट और वॉशिंग मशीन और ड्राइंग मशीन को साइड बाय साइड रखा जाता है। बीवी को कभी भी कमर मोड़ने की आवश्यकता नहीं है। नीचे 4 बड़े ड्रॉयर जोड़ना न भूलें, जिसमें विभिन्न वॉशिंग सामान स्टोर किया जा सकता है। बीच में एक खींचने वाले कैबिन बनाया गया है जो खुलने पर कपड़े सुखाने के लिए है, जिससे बड़े और चादरें भी अच्छे से सूख सकती हैं। ऊपर का संपूर्ण क्षेत्र स्टोरेज क्षेत्र बनाया गया है, जहां पत्नी द्वारा खरीदे गए आइटम स्टोर किए जा सकते हैं। दूसरे साइड पर एक छोटी सी टेबल जहां पति ऑनलाइन खेल खेल सकता है या रेस्ट एरिया बना सकता है। अंत में बैल्कनी को देखें